जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर के आईसीयू में लगी आग। हादसे में 8 मरीजों की मौत। सीएम भजनलाल ने जांच के आदेश दिए। तेजस्वी यादव के आवास पर महागठबंधन की हुई बैठक। सीएम फेस, सीट शेयरिंग, सब कुछ तय, जल्द होगा ऐलान। एनडीए में भी सीट बंटवारे को लेकर हलचल हुई तेज। बीजेपी चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान ने रविवार को जेडीयू के ललन सिंह, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा से की मुलाकात। जीतन राम मांझी की 20 से 25 सीटों की मांग। धर्मांतरण के खिलाफ बाबा बागेश्वर निकालेंगे पदयात्रा। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा, लालच देकर कराया जा रहा है धर्म परिवर्तन। जबरन धर्मांतरण कराने वाले को दी जाए फांसी।